Praise the name of the Lord. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. We bless your name. We bless your name, Lord. We glorify you, mighty God of Israel, God of our father Abraham, Isaac, and Jacob, God of the 12 tribes of Israel. We bless you, for there is none like you. There is none besides you. Oh, mighty God, El Elyon is your holy name. Hallelujah. Seraphim continually keep on saying, through ageless past, they keep on proclaiming, Kadosh, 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 Hashem Yahuwah Sabaoth. Kadosh, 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 Hashem Yahuwah Sabaoth. Kadosh, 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 Hashem Yahuwah Sabaoth. Yahusha HaMashiach, we bless your blessed name. Hallelujah, Hallelujah, we glorify you. We glorify you, glorify you, glorify you. Hallelujah, we glorify your name. We glorify your name. We glorify your name. We glorify your name. Hallelujah. We glorify your name. We glorify your name. We glorify your name. Lord, we glorify your name. Glorify your name. Hallelujah. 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 Glorify, glorify, glorify you. We bless you and praise you. We bless you and praise you. Bless you and praise you. Bless you and praise you. Hallelujah. We bless you and praise you. We bless you and praise you. Bless you and praise your name. Hallelujah. Lord, we bless you, praise you. Hallelujah. We bless you, praise you. Hallelujah. Lord, we glorify your name, glorify your name. Lord, we glorify, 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 glorify. We glorify, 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 glorify. We glorify, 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 glorify your name. Lord, we glorify your name, we glorify your name. प्रभु तेरा धन्यवाद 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 हो प्रभु तेरे लहू की जय यीशु मसीह तेरे पवित्र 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 लहू की जय तेरे पवित्र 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 लहू की जय यीशु मसीह तेरे पवित्र लहू की जय तेरे पवित्र लहू की जय यीशु मसीह तेरे पवित्र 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 धर्मी सामर्थी जलाली लहू की जय हो यीशु मसीह प्रभु आपका धन्यवाद करते हैं प्रभु आपका धन्यवाद करते हैं धन्यवाद करते हैं प्रभु आपका धन्यवाद करते हैं प्रभु आपके जीवित नाम की जय जयकार हो प्रभु आपके जीवित नाम की जय जयकार हो हालेलुया प्रभु आपका धन्यवाद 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 प्रभु आपका धन्यवाद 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 प्रभु हम आपकी महिमा करते हैं हालेलुया प्रभु हम आपकी महिमा करते हैं हालेलुया धन्यवाद धन्यवाद प्रभु आपका धन्यवाद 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 हो यीशु मसीह आपका धन्यवाद धन्यवाद प्रभु यीशु मसीह आपका धन्यवाद धन्यवाद हो प्रभु यीशु मसीह आपका धन्यवाद हो प्रभु यीशु मसीह आपका धन्यवाद हो धन्यवाद हो हालेलुया प्रभु आपका धन्यवाद हो प्रभु आपका धन्यवाद धन्यवाद वी ब्लेस यू जीसस प्रभु आपका धन्यवाद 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 स्तुति हो प्रभु जी आपके जलाली नाम की स्तुति हो जलाली नाम की स्तुति हो हालेलुया प्रभु आपके जलाली नाम की स्तुति हो प्रभु हम आपको ऊंचा करते हैं आपके जलाली नाम को हालेलुया धन्य धन्य तुझको प्रभु हम कहते बारंबार धन्य धन्य तुझको प्रभु हम कहते बारंबार पर्वत तेरी शान दिखाते
सागर प्रेम तिहारा, पर्वत तेरी शान दिखाते, सागर प्रेम तिहारा। चांद सितारों में जो देखा पाया रूप तिहारा, तेरी महिमा परम्पार, तेरी महिमा परम्पार, तेरी महिमा परम्पार, प्रभु हम कहते बारम्बार। धन्य धन्य तुझको प्रभु हम कहते बारम्बार। हालेलुया, धन्यवाद धन्यवाद हो। हम मिलके पास्टर चंद्र के साथ प्रार्थना करेंगे। हालेलुया। स्वर्गीय पिता, धन्यवाद करते हैं, तुहाडी स्तुति करते हैं खुदावन। अज सुबह समय खुदावन तेरी पाक जूरी विच खुदावन सोमनाथन द्वारा तुहाडी चरणा विच इकट्ठे होने खुदावन, खास कर उपवास दे दौरान तुहाडी जूरी विच साडे जीवना दित्ते प्रार्थना समय स्थान लई तेरे नाम नूं शुक्र करते हैं। ਤੁਹਾਡੀ ਪਾਕ ਜੁਰੀ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਕੁਝ ਸਮਾਂ ਖੁਦਾਵਨ ਵਚਨ ਦੇ ਦੁਆਰਾ ਖੁਦਾਵਨ ਕੁਝ ਅਧਿਐਨ ਮਨਨ ਕਰਨੇ ਜਾ ਰਹੇ ਖੁਦਾਵਨ, ਔਰ ਖੁਦਾਵਨ ਤਮਾਮ ਜੋ ਪਿਤਾ ਤੇਰੀ ਜੁਰੀ ਵਿੱਚ ਫੋਨ ਮਾਧਨ ਦੁਆਰਾ ਪਿਤਾ ਤੁਹਾਡੀ ਜੁਰੀ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਹਨ ਖੁਦਾਵਨ, ਜਿਹਨਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਲਹੂ ਵਿੱਚ ਕੱਚਦਾ ਖੁਦਾਵਨ, ਹਰ ਇੱਕ ਜਨ ਨੂੰ ਖੁਦਾਵਨ ਤੁਹਾਡੇ ਲਹੂ ਦੇ ਸਾਏ ਵਿੱਚ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣਾ ਖੁਦਾਵਨ, ਮਾਨ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਹਰ ਇੱਕ ਜਨ ਨੂੰ ਖੁਦਾਵਨ ਆਜ ਖੁਦਾਵਨ ਤੁਹਾਡੇ ਵਚਨ ਦੇ ਵਸੀਲੇ ਖੁਦਾਵਨ ਅੱਛਾ ਸਿੱਖਣ ਲਈ ਖੁਦਾਵਨ ਤੁਹਾਡਾ ਰੂਹ ਦੀਜੀਏ ਖੁਦਾਵਨ, ਕਿਰਪਾ ਦੀਜੀਏ, ਮਦਦ ਕੀਜੀਏ ਸਾਡਾ ਪਿਤਾ ਅੱਜ ਇਸ ਗੱਲ ਦੇ ਖੁਦਾਵਨ ਤੇਰੀ ਪਿਤਾ ਹਜ਼ੂਰੀ ਵਿੱਚ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਿਤਾ ਫੋਨ ਮਾਧਵ ਦੁਆਰਾ ਇਕੱਠਣਾ ਸਾਡੇ ਜੀਵਨਾਂ ਵਿੱਚ ਪਰਿਵਾਰ ਲਈ ਸਮਾਜ ਕਲੀਸਿਆ ਲਈ ਤੁਹਾਡੀ ਮਹਿਮਾ ਦਾ ਕਾਰਨ ਖੁਦਾਵਨ, ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਵਿੱਚ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਵਧੇ ਤੇਰੇ ਨਾਮ ਨੂੰ ਜਲਾਲ ਮਿਲਣੇ ਤੇ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਨਾਮ ਸਮਾਤਾ ਆਮੀਨ ਹਾਲੇਲੂਇਆ। ਪ੍ਰਭੂ ਤੇਰਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਤੇ ਹਾਂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ, ਪ੍ਰਭੂ ਤੇਰੇ ਨਾਮ ਕੀ ਹਮ ਮਹਿਮਾ ਕਰਤੇ ਹਾਂ। ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਹਾਲੇਲੂਇਆ, ਗਲੋਰੀਫਾਈ ਦਾਇ ਨੇਮ, ਗਲੋਰੀਫਾਈ ਦਾਇ ਨੇਮ, ਗਲੋਰੀਫਾਈ Thy name in all the earth. Father, I adore you. I worship and I love you. Glorify thy name in all the earth. Lord, we bless your name. Prabhu, tere lahu ko hum pukarte hain. Prabhu, hum sister Meena Chadda ko, जो इस समय स्क्रीन पे हमारे साथ हैं, तेरे लहू के साए के नीचे लाते हैं। प्रभु, आपने प्रभु मीना को नाम लेके अपने राज्य में बुलाया है। प्रभु, आप कहते हो, देख मैंने तेरी माँ की कोख से तुझे अपने लिए अलग किया है, क्योंकि तू मेरी बेटी है। प्रभु, मीना को अपना चेहरा दिखाएं, प्रभु उसे अपने राह दिखाएं, दिया दिखाएं, के जीवन में काम करें। प्रभु, अपने वचन को खोलें, स्वर्गीय बुद्धि से इसे भरें, और प्रभु इसे अपनी दासी बना के अपनी महिमा के लिए इस्तेमाल करें। प्रभु, इस आपने इसे पढ़ाई लिखाई दी, एजुकेशन दी है, अब इसके लिए मार्ग खोल दें प्रभु। एक अच्छी इसके पूरे घराने में तेरी महिमा हो, तेरा नाम इसके जीवन के द्वारा ऊंचा हो। प्रभु यीशु मसीह के सामर्थी नाम में ये प्रार्थना हम मांगते हैं, आमीन। God bless you, Meena ji. प्रभु आपको बरकत दे। जय यीशु मसीह की। Hallelujah. Bless you. Lord, we bless your name. Hallelujah. Hallelujah. Lord, we bless your name. Hallelujah. Bless your name. Lord, we bless your name. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Tera dhanyavaad, dhanyavaad. Prabhu, tera dhanyavaad, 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 dhanyavaad. Dhanyavaad, dhanyavaad, dhanyavaad.
धन्यवाद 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 हो प्रभु तेरा धन्यवाद हो प्रभु तेरा धन्यवाद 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 हो प्रभु तेरा धन्यवाद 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 हो प्रभु तेरा धन्यवाद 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 प्रभु तेरा धन्यवाद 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 प्रभु तेरे लहू की जय हो प्रभु तेरे पवित्र लहू की जय हो तेरे पवित्र लहू की जय हो प्रभु हम भाई पॉलियस को प्रभु तेरे आगे लाते हैं प्रभु तूने इसे अपना दास बनाया इसके जीवन में अद्भुत काम करना प्रभु और इसे अपना वचन सिखाना अपनी विधियां सिखाना इसकी पत्नी बच्चे को तेरे लहू में छिपाते हैं इसके हाथ के कामों को आशीषित करना प्रभु बरकत देना हालेलुया यीशु मसीह तेरे सामर्थी नाम में ये प्रार्थना हम मांगते हैं आमीन जय मसीह की जय मसीह की हालेलुया प्रभु आपका धन्यवाद हो प्रभु आपका धन्यवाद हो प्रभु आपका धन्यवाद हो प्रभु आपका धन्यवाद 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 हो धन्यवाद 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 हो हालेलुया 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 थैंक यू जीसस थैंक यू जीसस Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Prabhu tera dhanyavad, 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 dhanyavad. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Prabhu tera dhanyavad, dhanyavad ho. Hum sab milke prarthna karein. Hamare sang jude hain brother Emmanuel Cohen. इज़राइल में है परमेश्वर के दास हैं हम मिलके प्रार्थना करेंगे प्रभु हम ब्रदर कोहेन को आपके लहू में छिपाते हैं प्रभु अपनी अनुग्रह अपनी दया अपनी कृपा का हाथ रखे हालेलुया लॉर्ड Let your mighty hand be upon Brother Emmanuel Cohen. I pray that your spirit will move upon him. I pray for his friend who is ailing, that your healing anointing will flow upon him. Lord, we bless Israel. We pray, Lord, that the eyes of the 12 houses of Israel will open up. Like, Lord, from Shaul, who was from the tribe of Benjamin, scales fell off his eyes, Lord. Similarly, Lord, scales will fall off. Hallelujah. The eyes of the 12 houses of Israel. Hallelujah. Prabhu tera dhanyavad. Prabhu tera dhanyavad. Prabhu tera dhanyavad ho. Hallelujah. Ab awaaz sahi aa rahi hai aap logon ko? Hallelujah. सही आवाज आ रही है आप सबको हालेलुया नाउ कैन यू हियर मी प्रॉपरली थैंक यू जीसस थैंक यू जीसस हालेलुया लॉर्ड वी ब्लेस यू लॉर्ड वी प्रेज यू लॉर्ड एज वी विल मेडिटेट ऑन योर वर्ड लॉर्ड यू विल ओपन अप डीप प्रोफाउंड मिस्ट्रीज that are underlined in your word, that you will open our eyes, illumine our hearts, Lord. Lord, that you will kindle fresh fire, fire that will burn within our bones and our heart, Lord, that will desire for the things of the Spirit. The church craves for material. The church is not craving for the spiritual. I pray, Lord, that you will unleash spiritual hunger
द रेवलेशन ऑफ द लॉर्ड इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनेट टू द हंगर दैट ह्यूमन सोल्स एग्जिबिट. I pray, Lord, that your anointing will come in such a way that fire will consume, that people will begin to abhor the material. Lord, they will begin to hate the world. He that loveth the world, the love of the Father is not in him. All that consists in the world, all that the world is created of, constituted of, the matrix, the illusion, the deception, which is the lust of the eye, the lust of the flesh, and the pride of life. It is not from the Father. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Lord, all that is not from the Father will wither away in the name of Jesus. Lord, church, the bride of the Lamb will begin to hunger for the spiritual, will begin to hunger for the supernatural. I pray, Father, in the mighty name of Jesus, send that revival, send that mighty visitation of the Ruha Kakadosh, send that glorious whirlwind that descended in the upper house on the day of Pentecost. Lord, we pray for that mighty whirlwind to come one more time. Hallelujah. Lord, I pray for this sister, Preeti Parmar, who is on the screen. Let's all pray. Sab milke prarthana karein. Lord, I pray for this sister that your hand will come upon her. Lord, whatever trouble is in her heart, Lord, whatever concerns her life and her family, I pray that your Holy Spirit will move. Lord, that your Holy Spirit will move in the mighty name of Jesus, in her heart, soul, mind, body. Lord, that you will transform her. Hallelujah. Prabhu, main tere jooton ko kholta hu aur yeshu masih ke liye khoon ka baada iske jeevan ke gird bandhta hu. Hallelujah. She will crave for your holiness. Hallelujah. She will hunger for purity. Hallelujah. She will hunger for deeper things of the Holy Spirit. And pray, Father. Hallelujah. Yeshu Masih ke jalali. Amen. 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 Hallelujah. Thank you, Jesus. Prabhu, tera dhanyavad ho. Main aapke saath Parmeshwar ke vachan mein se kuch baantna chahta hu. और मैं आपको वचन देता जाऊंगा, आपने खुद वचनों को पढ़ना है. हालेलुया, हालेलुया. मैं आपको बताना चाहता हूं, परमेश्वर पाप से और श्राप से कैसे डील करता है. परमेश्वर पाप को या तो पूरी तरह से धोता है, शुद्ध कर देता है, जब मनुष्य पश्चाताप करता है, तौबा करता है, परमेश्वर की ओर मुड़ता है, तो परमेश्वर पाप को अपरूट कर देता है, जड़ों से उखाड़ के देता है और कर्ज तोड़ देता है. लोग धो दिए जाते हैं, शुद्ध किए जाते हैं जो तौबा करते हैं, और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो उठा लिए जाते हैं, विनाश का कॉल हो जाते हैं क्योंकि वो पश्चाताप नहीं करते. जकरिया नबी की पुस्तक 5:5-6 को आप अपनी बाइबल खोल के पढ़ें. जकरिया 5:5-6, यहां पे एक शब्द है इंग्लिश में ईफा. हिंदी में पढ़िएगा, हिंदी की बाइबल लीजिएगा या पंजाबी की, उसमें पढ़िए ईफा क्या चीज है. अगर आप पढ़ेंगे ना निर्गमन की पुस्तक, तो उसका 16:36 तो वहां पे आप एक और पैमाना, ये पैमाने हैं नापने के, वहां पे एक और पैमाना है जिसे ओमर कहते हैं. ओमर जो है वो 1/10 होता है ईफा का. 10 ओमर हो तो एक ईफा बनता है. जैसे मैं आपको ये कहूं मोटे शब्दों में, ईफा का मतलब है एक बड़ा बैरल. ड्रम देखा आपने, बड़ा ड्रम जिसमें तेल डाला होता है,
लुक डाली होती बड़े ड्रम्स के अंदर, बैरल जिसे बोल देते हैं, एक बैरल की तरह है, जिसे हम बुशल बास्केट कहते हैं, जो ग्रेन्स वगैरह स्टोर करने के लिए, और ये वॉल्यूम को मेजर करने का एक जरिया है, इसराइल में था, और ये लार्जेस्ट यूनिट थी वैसल की। वैसल की जब खरीदो फरोख्त की जाती है, अनाज खरीदा जाता है, बेचा जाता है, तो सबसे बड़ा पैमाना अनाज को, ड्राई गुड्स को तोलने के लिए, मापने के लिए है ईफा। ठीक है, ईफा जो है ये सिंबल है कॉमर्स का, ईफा सिंबल है कारोबार का, बिजनेस का, ये पैमाना है कारोबार का, तोल का पैमाना है, 10 ओमर का एक ईफा बनता है। तो आप पढ़ें यहोवा परमेश्वर क्या चाहता है। आपको मालूम यहोवा परमेश्वर ने बहुत से माइनर प्रॉफिट जिन्हें हम बोलते हैं, हालांकि मेजर माइनर कोई नहीं है, हम कौन होते हैं डिसाइड करने वाले कौन मेजर है और कौन माइनर है, मनुष्य शारीरिक बुद्धि से डिसाइड नहीं कर सकता मेजर माइनर। तो जो जिन नबियों की पुस्तकें छोटी हैं उनकी पुस्तकों को आप ध्यान से पढ़ें, परमेश्वर नबियों के द्वारा क्या कहता है बार बार, जैसे लेवी व्यवस्था 19:36 में लिखा है, परमेश्वर कहता है तुम्हारे जो तकड़ी है तोलने वाली ऐसे वो सच्ची होनी चाहिए, तुम्हारे पैमाने जो पत्थर हैं वो जस्ट बैलेंस एंड जस्ट वेट, तुम्हारा बैलेंस भी सही हो और तुम्हारे वेट भी सही हो। हालेलुया। आपको मालूम लोग तोल में चीट करते हैं, जो दुकानदार हैं, ट्रेडर हैं, कारोबार हैं, बिजनेसमैन हैं, वो चीट करते हैं, धोखा देते हैं। तो ये थेफ्ट, परजरी, स्टीलिंग बिजनेस में अब से नहीं है, प्राचीन काल से है। नबियों के द्वारा ऐसी थेफ्ट, परजरी, स्टीलिंग, चोरी करना और झूठे तकड़ी तराजुओं से तोलना और झूठे पत्थर रखना, इसके विषय में परमेश्वर इसराइलियों को वार्निंग देता है, लेवी व्यवस्था 19:36। और अगर आप पढ़ेंगे व्यवस्था सार 25:13-16, वहां पे परमेश्वर क्या कहता है, परमेश्वर कहता है इसराइली लोग जैसे हॉकर होते हैं, जैसे आज लोग साइकिलों पे या गाड़ियों के ऊपर, छोटी छोटी गाड़ियों पे सब्जियां बेचते हैं, ग्रोसरी बेचते हैं, सामान बेचते हैं, ऐसे प्राचीन काल में इसराइली लोग भी हॉकर बेचा करते थे। तो व्यवस्था सार 25:13-16 में परमेश्वर क्या कहता है, परमेश्वर इसराइलियों से, वो एक ना चमड़े का थैला लेके जाते थे इधर, उसके अंदर पत्थर डाले होते थे, ये पैमाने हैं तोलने के, अलग अलग बाइबल के अंदर अलग अलग पैमाने हैं तोलने के। तो परमेश्वर ने इसराइलियों को सख्त वार्निंग दी व्यवस्था सार 25:13-16 में, एक थैले में दो तरह के पत्थर मत रखना। वो दो तरह के पत्थर रखते थे अगर किसी से खरीदते थे कोई चीज, मान लो किसी से खरीदी कोई चीज, उसके बदले में पैसे देने हैं, तो वो पत्थर लेते थे जो 1 किलो का पत्थर हो लेकिन 1.25 किलो चीज तोलता हो, और जब वो बेचते थे किलो चीज तो दूसरा पत्थर होता था जिसको बीच में से खाली किया होता था, वो किलो चीज बेचते थे लेकिन वो चीज जाने वाले को जाती थी 850 ग्राम या 900 ग्राम, और वो चोरी किया करते थे। डेड सी स्क्रोल जो है, जो बिडुइन ट्राइब के एक गडरिये बच्चे के द्वारा मिले हैं, डेड सी स्क्रोल्स के अंदर प्राचीन काल के पांडुलिपियां, बाइबल के पुराने हस्तलेख मिले हैं, जो पेपरस के ऊपर लिखे गए और क्ले टैबलेट के ऊपर लिखे गए हैं और लेदर स्क्रोल के ऊपर लिखे गए मिले हैं, तो उनके अंदर पता लगता है, तस्वीरें मिली हैं कि गीरा, GHERA, गीरा एक पैमाना है। तो उन्होंने एक पत्थर ढूंढा, आर्कियोलॉजिस्टों ने, 2 गीरा का पत्थर है ये, 2 सितंबर 2021 को इन्वेंशन की, ये इन्वेंशन बोला, आर्कियोलॉजिकल फाइंड है, जिसमें उन्होंने पत्थर गीरा देखा जो तोलने में 9 ग्राम कम तोलता है। तो ऐसे वो लोगों को ठगते थे। तो ईफा जो है ये कमर्शियल सिंबल है, खरीदो फरोख्त का, बेचने का और खरीदने का। जो अंत की दुनिया आ रही है ये कमर्शियल वर्ल्ड है, जिस दुनिया में आप और मैं जा रहे हैं,
इसमें खरीदो फरोख्त, खरीदना बेचना ये मेन चीज है दुनिया की। तो जकरिया नबी जो है, जकरिया नबी की पुस्तक के 8 अध्याय को अगर आप पढ़ेंगे, एक रात में परमेश्वर उसको 8 दर्शन देता है, 8 दर्शन एक रात के अंदर। देखें जकरिया 1:7 से लेके जकरिया 6:15 तक, इसमें मैं आपको बता देता हूं कौन कौन से विजन्स हैं। पहला दर्शन है लाल घोड़े का जो मेहंदी के वृक्ष के पास खड़ा है, लाल घोड़ा मेहंदी के वृक्ष के पास खड़ा, मर्टल ट्री। दूसरा विजन है 4 सिर हैं, 4 हॉर्न हैं, हॉर्न, और 4 कारपेंटर हैं, 4 बढ़ई हैं। तीसरा दर्शन है एक मनुष्य है जो असल में एंजल है, वो यरूशलम की मिनती कर रहा है, इज थ्रोइंग द प्लम लाइन। आपको मालूम परमेश्वर आपकी मिनती कर रहा है, प्लम लाइन लगाई जा रही है आपको, कि आप वास्तव में प्रभु में हैं, वास्तव में प्रभु का वचन आपके अंदर है या नहीं है, क्या आप यहोवा के मार्गों पर चलते हैं या नहीं है, या आप दोहरा जीवन जी रहे हैं। चौथा दर्शन जो देखता है यहोशू मैले वस्त्र पहन के परमेश्वर के दूत के आगे खड़ा है, हामिल अल मलाक शब्द है, ये जो परमेश्वर का दूत है हामिल अल मलाक कोई और नहीं, स्वयं खुदावंद यीशु मसीह है, लेकिन शैतान वहां पे दोष लगा रहा। आपको मालूम शैतान कौन है? हस्सतान, हस्सतान प्रोसिक्यूटिंग अटर्नी है, आप पे दोष लगाने वाला वकील है, और उसको उसको डिसन्यूल कौन करता है, उसे कंडेम कौन करता है? हमारा वकील खुदावंद यीशु मसीह। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह जो हमारा वकील है वो शैतान का मुंह तभी बंद कर सकता है जब आप उसके लहू के नीचे हैं, क्योंकि यीशु मसीह का लहू टेस्टिमनी देता है, स्वर्ग में यीशु मसीह का खून गवाही देता है। अगर आप यीशु मसीह के लहू के नीचे हैं, पवित्र जीवन जी रहे हैं, तो लहू आपके हक में बोल रहा है, वरना लहू की गवाही खामोश। आपको मालूम मैंने आपको बताया था एडम जो शब्द है बड़ा अलौकिक है, अलफ दलित मेम, अलफ मीन्स खुदा, दलित मेम से शब्द बनता दामा, ब्लड खून। आदम का नाम है एडम का मतलब है रेड, लहू जैसा लाल, क्योंकि आडमाहा जिस मिट्टी से वो बनाया गया उसे हिब्रू में कहा गया आडमाहा, लाल रंग की मिट्टी। तो आदम है सन ऑफ द रेड सॉइल, लाल मिट्टी का पुत्र, उसके अंदर परमेश्वर का अंश है और मिट्टी से यहोवा ने लहू तैयार किया है। तो एडम मींस एलफ दलित मेम, खुदा और ब्लड। तो प्रभु ने कहा जिस दिन तू मेरी आज्ञा तोड़ेगा तू मर जाएगा। आपको मालूम मरने के लिए शब्द क्या है हिब्रू में? मरने के लिए शब्द है दामूत, दामा मूत, म्यूट हो जाना, खून का खामोश हो जाना। मरने का मतलब है जब खून गवाही नहीं दे रहा है, पाप जब आता है तो लहू गवाही देना बंद कर देता है। इसलिए यूहन्ना अपनी पत्री में लिखता है, पहला यूहन्ना के 1:6-7 में वो कहता है अगर हम ज्योति में चलें, ज्योति क्या है? परमेश्वर का कलाम, 119 भजन की 105 आयत, 13 वचन, मेरे कदमों के लिए दीपक और मेरे मार्गों के लिए ज्योति है। ये ज्योति है खुदावंद का कलाम, उसकी आज्ञाएं, उसकी सच्ची वाणी आपके जीवन को जब संचालन करती है, आपकी जिंदगी परमेश्वर के कलाम की बुनियाद पर बनती है, आप परमेश्वर के वचन के द्वारा अपनी जिंदगी चलाते हो, तब जब हम ज्योति में चलें तब उसके पुत्र यीशु का लहू हमें सब पापों से शुद्ध करता है। बहुत सारे लोग परमेश्वर के कलाम की आयतों को लेके बोलते हैं, कैलेंडरों के ऊपर लिखी होती ये बरकत वो बरकत, ये आशीष वो आशीष, उनको ये मालूम नहीं है कलाम के फंडामेंटल प्रिंसिपल्स, कि जब तक आप लहू के साए के नीचे नहीं तब तक कोई आशीष आप पे नहीं उतरेगी। तो सुनिए 5वां दर्शन क्या देखता है, कैंडलस्टिक एंड 2 ऑलिव ट्री, वो शमादान है, 7 उसके अंदर चिराग जल रहे हैं और 2 जैतून के वृक्ष हैं लेफ्ट एंड राइट, जहां से तेल जा रहा है उसके अंदर। और 7वां दर्शन वो देखता है ईफा का, जिसका मैं आपसे बातचीत कर रहा हूं। 8वां दर्शन देखता है 4 रथों का। तो ईफा क्या है?
ये खरीदो फरोख्त करने का एक पैमाना है, बैरल है, एक बहुत बड़ा कनस्तर है, एक बहुत बड़ा ड्रम हो, जैसे बड़े बड़े ड्रम होते हैं ना पानी जिसमें लोग रखते हैं, वो है एक ड्रम। हालेलुया। तो प्रभु क्या करता है? प्रभु झूठे पैमानों से प्यार नफरत करता है, जो पैमाने सही नहीं तोलते, जो पत्थर सही नहीं तोलते, परमेश्वर उनसे घृणा करता है और परमेश्वर का श्राप उतरता है ऐसे कामों पे। अमोस नबी की पुस्तक 8:4-6 को पढ़ें। परमेश्वर नबी के द्वारा उलाना देता है, सख्त शब्दों में इसराइलियों से बात करके क्या कहता है प्रभु यहोवा? प्रभु कहता है तुम गरीबों को खा जाते हो, तुम विधवाओं और अनाथों का हक मार लेते हो। मैंने एक पास्टर जी से, शायद अभी ऑनलाइन है हमारे साथ, पास्टर गिडियन जी ने मुझे टेस्टिमनी बताई कि कोई हरियाणा से गरीब व्यक्ति आया जो जलंधर के किसी पादरी से दुआ करवाना चाहता था, लेकिन उसके पास पैसे नहीं थे। तो वो, उनकी एक दुकान है बहुत बड़ी, कारोबार भी चलाते हैं, उस दुकान पे गया और उस पास्टर के पिता से बोला। पास्टर के पिता ने बोला इधर काम करो। तो उसने लगभग एक महीना मेहनत की बिना पैसे के, क्योंकि उसका भाई बीमार था और हॉस्पिटल में, गरीब व्यक्ति था, सरकारी हॉस्पिटल में था। वो चाहता था कि वो पादरी उसके भाई के सर पे हाथ रख के दुआ करे। जब उसने एक महीना काम किया तो उसके पिता ने बोला, उस फेमस पादरी है जलंधर का, कि जाओ अब ले जाओ अपने भाई को, वहां पादरी दुआ कर देंगे। वो लेके चला गया, लेकिन उनके जो वॉलंटियर थे उन्होंने उस व्यक्ति को वहां से भगा दिया। उसने 100 कहा कि मैंने वहां महीना काम किया है, मैंने पैसे अदा कर दिए मेहनत करके। उन्होंने बोला आपका नाम लिस्ट में नहीं है, ये है फ्रॉड पादरी जो बेचते हैं दुआएं पैसे से, तेल पानी कपड़ा हर चीज बेच रहे हैं और इन्हें किसी चीज का भय नहीं है। मैं आपको बता रहा हूं, आप इन पे यहोवा का दंड उतरते देखेंगे अगर ये तौबा नहीं करेंगे। अगर आप उनके सपोर्टर हो ना तो आप भी बाज आ जाओ। यहोवा परमेश्वर घृणा करता था इज़राइल के भ्रष्टाचार से। इज़राइल की हैकल में याजक काहिन भ्रष्टाचारी थे, लेवी भ्रष्टाचारी थे, इज़राइल के अंदर जो लोग अदालतों में बैठे जज थे वो भ्रष्टाचारी थे, इज़राइल के राजा दुष्ट थे, भ्रष्टाचारी थे, इज़राइल की कॉमर्स कारोबार झूठे पत्थरों से किया जाता था। तो प्रभु यहोवा क्या कहता है? तुम विधवाओं को खाते हैं ये लोग, हजारों रुपया लेके, ये हाथ, ये भांड, ये हड्डी मांस का हाथ है, इसमें कुछ भी नहीं है अगर इसके ऊपर यीशु मसीह का कील शिदा हाथ ना हो। जो लोग फैन है ना, अंधभक्त हैं, आप मनन करो आप किस पथ पे जा रहे हो, दंड आप पे भी उतरेगा। प्रभु यहोवा अपने नबियों को क्यों भेज रहा है? ऐसे भ्रष्टाचार को एक्सपोज करने के लिए, ऐसी गंदगी को दूर करने के लिए। अमोस 8:4-6 में प्रभु क्या कहता है? प्रभु कहता है तुम विधवाओं का हक मारते हो, अनाथों यतीमों को लूटते हो, तुम भ्रष्टाचार करते हो, और तुम क्या करते हो? शेकेल, वहां पे लिखा ईफा को बड़ा, ईफा को छोटा कर देते हो, छोटा बना देते हो। ईफा एक पैमाना है दाने तोलने का, गेहूं तोले जाते हैं उसमें, मक्का तोला जाता है, अनाज तोला जाता है, ड्राई गुड्स तोली जाती हैं। ईफा को छोटा कर दिया है, शेकेल को बड़ा कर दिया। शेकेल क्या है? शेकेल है चांदी, करेंसी चांदी की होती थी इसराइल में। शेकेल मतलब है चांदी, पैसा बड़ा किया तुमने चर्चों के अंदर। और ईफा जो अनाज है जिससे रोटी बननी है जीवन की, उसे छोटा कर दिया। तो मनी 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 है बस, गूगल ऐप पे दे दो, फलाना ऐप पे दे दो, उस पे दे दो, इस पे दे दो, ये स्क्रीन में चलता होता है, मनी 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 मनी। अमेरिका के बड़े बड़े पादरियों पे दंड आ रहा है, कई पादरी तौबा करने हैं जो सिर्फ मनी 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 मनी। प्रभु कहता है ईफा को छोटा कर दिया तुमने। ईफा है जिसमें अनाज है, गेहूं, जिसको कूट के रोटी बननी है। रोटी नहीं है चर्च के अंदर जीवन देने वाली, कलाम नहीं है सच्चा। ईफा छोटा है, शेकल बड़ा है। इतने हजार जमा कराइए, इतने लाख दीजिए, पार्टनर बनिए। हेल विद ऑल योर सिस्टम।
ये पताल के मार्ग है, सुन लीजिए, ये होवा के मार्ग नहीं है। अमोस परमेश्वर के लोगों से ये बात कर रहा है, पढ़ ले अमोस 8:4-6। ईफा छोटा है, ईफा का मतलब जिस पैमाने में गेहूं रखना है जिससे रोटी बननी, रोटी निकी जाइए, ये छोटी सी है, कलाम छोटा सा है, इट्स ऑल मनी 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 मनी, शेकल बड़ी है। ये काम चल रहा था प्रॉस्पेरिटी गॉस्पल, प्रॉस्पेरिटी गॉस्पल कर्स बन गई है, क्योंकि प्रॉस्पेरिटी गॉस्पल सिर्फ पादरियों को प्रॉस्पर कर रही है या पादरियों के कुछ थोड़े बोते साथ में रहने वाले चेले चपाटों को। परमेश्वर की नाकों में ये शिक्षा, परमेश्वर की नॉसल्स में ये शिक्षा घृणित दुर्गंध की मानिंद है, सुन लीजिए। तो क्योंकि वो लोग पैसे के लोभी हैं, इसलिए वो सबत भी नहीं मानते, प्रभु कहता है कि तुम सबत नहीं मानते, इसलिए वो शमीटा नहीं मानते, योवल नहीं मानते, प्रभु के मार्गों पे नहीं चलते, क्योंकि इट्स ऑल मनी मनी मनी। 510 साल इज़राइल के राजों ने भ्रष्टाचार किया, उन्होंने शमीटा नहीं मानी। शमीटा क्या है? सातवें साल आराम करना, भूमि को आराम देना। प्रभु ने कहा छठे साल में तुम्हें इतना दूंगा कि सातवां साल तुम्हारा आराम से निकल जाएगा, सातवें वर्ष भूमि को आराम देना। फिर प्रभु ने कहा यह शमीटा है, शमीटा ईयर है। फिर प्रभु ने कहा 7 बार 7 साल गिनना, 7 × 7 49, 49 साल। जो 49वां साल आएगा वो भी शमीटा है, और जो 50वां साल आएगा वो योबल है, जुबली का साल है। इसराइलियों ने शमीटा भी नहीं मानी, इसराइलियों ने योबल भी नहीं मानी। अब सुनिए ध्यान से, शमीटा का मतलब सातवें साल भूमि को आराम देना है। 510 साल उन्होंने ये काम किया, कितनी बन गई? 490, 490 साल, 70 साल वो गुलामी में चले गए, टोटल 490 ईयर्स बने नॉर्दर्न किंगडम के। और प्रभु ने 4 बार कहा 7 × 7 × 7 × 70 को 4 बार 7 × बढ़ाया, तो इसराइली के 10 गोत्र जो थे गुलामी में चले गए, तितर बितर हो गए, और 14 मई 1948 को आजाद हुए, दोबारा देश बना इसराइल। तो परमेश्वर क्या चाहता है? कुलिसियों की पत्री 3:5, परमेश्वर कहता है लोभ पैसे का, मनी मनी मनी, शेकेल शेकेल शेकेल, ईफा को छोटा करना, शेकेल को बड़ा करना। परमेश्वर कहता है लोभ जो है पैसे का, मूर्ति पूजा है। क्या है? लोभ मूर्ति पूजा है। आपको मालूम मूर्ति पूजा के लिए क्या शब्द है? ईदो लोलात्रिया। ईदो का मतलब देखना, लोलात्रिया का मतलब सेवा करना। जो आप आंखों से देखते उसकी आप सेवा करते हो। तो इजरायली लोग भ्रष्ट करप्ट है, सिर्फ कमर्शियलिज्म छा गया है, आत्मिकता खत्म हो गई है, प्रोफेशनलिज्म कमर्शियलिज्म, मंदिर के अंदर हैकल के अंदर हर चीज कमर्शियलाइज हो गई है, आत्मिक बातों का महत्व समाप्त। तो शमीटा भी नहीं मानी, योवल भी नहीं मानी, तो इन पे कर्स आया। खैर इस विषय में मैं भी नहीं जाना चाहता। नहेमिया का 13 अध्याय पढ़ना आप। इसराइली लोग 70 साल की गुलामी से लौट आए हैं, उनको लगभग 30 साल हो गए हैं। वो आके अपने घर बना रहे हैं, बिल्डिंगें बना रहे हैं, यहोवा का भवन नहीं बना रहे। तो नहेमिया 13:15-16-17-18 पढ़ना। तो प्रभु का दास नहेमिया, एज़रा, ज़रुब्बाबेल, ये 3 अगुवे थे। ज़रुब्बाबेल परमेश्वर की हैकल को बनाने के लिए राजा दाऊद के बीज में से है, जो राजा बनना, जिसको राजा बनना है, लेजिटिमेट राजा है ज़रुब्बाबेल। और नहेमिया जो है वो शहर पनाह को बनाता है, और एज़रा जो है वो स्क्राइब है, पुरोहित है। तो आप पढ़ें कि 30 साल हो गए उन्हें वापस आए, फिर वो धन के लोभी हैं। गुलामी में 70 साल रह के हैं तो भी बदले नहीं, जीवन नहीं बदला, अभी भी इसके पीछे, संसार की चीजों के पीछे है।
कैप्टिविटी के कर्स ने भी उन्हें बदला नहीं। तो नहेमिया क्या करता है? उन लोगों का विरोध करता है। उन लोगों का विरोध में नहेमिया खड़ा होता है। उन्हें नहेमिया बताता है कि इट्स ऑल अबाउट मनी फॉर यू, परमेश्वर का स्पिरिचुअल काम तुम्हारे लिए कुछ भी नहीं है, तुम केवल मनी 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 ईफा को बड़ा करते हो, जैसे आमोस कहता है, ईफा को छोटा करते हो और शेकल को, मनी को, पैसे को तुम बड़ा करते हो। तो ये सब कमर्शलाइजेशन है जो दर्शन देख रहा है। कौन देख रहा है? परमेश्वर का दास जकरिया। जकरिया 5:5-6 में देखता है कि वो जो कनस्तर है बड़ा बैरल, वो हवा में उड़ता जा रहा है और उसके अंदर कौन बैठा हुआ है? औरत बैठी है। इस पे फिर किसी समय डिस्कशन करेंगे कि हिब्रू वर्ड्स क्या कहते हैं, लेकिन लिखा है ये क्या है? विकेडनेस है, ये बुराई है। उसके ऊपर ढक्कन लगा है लेड का। आपको मालूम लेड का ढक्कन क्यों लगाया जाता है? रेडिएशन को रोकने के लिए ढक्कन लगाया, ताकि वो विकेडनेस जो है, बुराई जो है, अधर्म है, वो औरत, लॉलेसनेस, एनोमियनिज्म, नोमोस होता लॉ, व्यवस्था, उसके आगे अल्फा प्रिमिटिव लग जाए, एनोमोस, एनोमियनिज्म, ये लॉलेसनेस है, अधर्म है। और ये क्या है? ये है वर्शिप ऑफ मनी, कॉमर्स, पैसे की पूजा। ये दुनिया में पैसे की पूजा होगी। शैतान लोगों को निशान देगा, अपना मार्क करेगा, डीएनए चेंज करेगा, और जो नहीं करवाएंगे वो लेन देन नहीं कर सकेंगे, बिजनेस, कारोबार, मनी, पैसा नहीं कमा सकेंगे। मैं बुक पढ़ रहा था जिसमें एक मसियानिक जू ने बुक लिखी है 18th century में, वो क्या कहता है? गॉडलेस कॉमर्स, गॉडलेस कमर्शियल वर्ल्ड शैल सी विकेडनेस। बदकारी तब बढ़ेगी जब गॉडलेस कॉमर्स होगी पृथ्वी के ऊपर। तो इस औरत को जो लेबल मिला है, टैग मिला है, वो है विकेडनेस। ये औरत, एक ज्यूश रबी कहता है, सेडक्टिवनेस है। ये औरत सेडक्टिव है, पाप में गिराने वाली है। ये वही है प्रकाशित वाक्य की वेश्या, कंजरी, और वेश्याओं की मां, जिसके विषय में यहां बात की जा रही है। तो नीति वचन अगर हम पढ़ते हैं, नीति वचन 7:9 में बड़ी खास बातें हैं, हिब्रू टेक्स्ट में बहुत गहरी बातें हैं। ट्वाइलाइट के समय, अंधेरे का समय है, दिन और रात का मेल हो रहा है, रात आ रही है, और ये औरत निकलती है, और ये औरत गली पे, स्ट्रीट पे है, किसी भोले को पकड़ के किस करती है। आपको मालूम है ट्वाइलाइट का सिंबलिज्म क्या है? ट्वाइलाइट जब अंधेरा है, तो जैतून पहाड़ पे महायाजक खड़ा होके चांद की प्रतीक्षा कर रहा है कि इतना नन्ना सा चांद निकलेगा, फर्स्ट मून, पहला चांद, तो वो तुरी फूकेगा। वो पर्व है योम तिरुआ, तुरी का पर्व। वचन में लिखा आखिरी तुरी फूकते प्रधान दूत मिकाएल की ललकार के साथ प्रभु बादलों पे उतर आएगा, और वो कुआरियां जिनकी कुपियों में तेल होगा, जो जल रही होंगी रोशनी से, रोशनी है कलाम, रोशनी है परमेश्वर की आज्ञाओं को मानना, वो कुआरियां उठा ली जाएंगी। तो ये कौन सा समय है? प्रभु की आमद का समय है, ट्वाइलाइट का समय है, ये योम तिरुआ है। और ऐसे समय क्या हो रहा है? हालेलुया, ऐसे समय पे ये वेश्या निकल रही है भरमाने के लिए, जब प्रभु की आमद का समय है। ये रिलीजियस हार्लट है भाई और बहनों, ये ट्रेड कर रही है, ट्रांजैक्शन हो रही है। रबी मोशे, 15th century का एक रबी था, 1580 में उसकी एक बुक में लिखा है, वी मस्ट रेसिस्ट दिस कमर्शियलिज्म ऑफ दिस हार्लट और यू विल बी इन्फेक्टेड टू। ये जो कमर्शियलिज्म है, ये वैक्सीनेशन के साथ, सब चीजों के साथ जुड़ा हुआ है। आपके पास वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट नहीं हुआ, आप कुछ भी नहीं कर पाएंगे आने वाले टाइम में। सब चीजें इंटरकनेक्टेड हैं। मार्क ऑफ द बीस्ट, एंड टाइम। मुझे तो हैरानी इस बात की है कि सेवकों को, पासवानों को,
कलीसियाओं को मालूम नहीं कि किस समय में हम खड़े हैं, पृथ्वी पे कैसा समय आया है। तो अगर हम रेसिस्ट नहीं करेंगे, विरुद्ध में नहीं खड़े होंगे, तो ये इन्फेक्शन बरगुजीदा लोगों को, चुने हुए लोगों को भी हो जाएगा। दूसरा थिस्सलुनीकियों उसका 2 अध्याय उसके 8 से 12 वचन में लिखा है कि देन शैल द विकेडनेस बी रिवील्ड होम द लॉर्ड शैल डिस्ट्रॉय। तब प्रभु क्या करेगा, पढ़ दीजिए दूसरा थिस्सलुनीकियों की पत्री उसका 2 अध्याय उसका 8 से 12 वचन। दूसरा थिस्सलुनीकियों 2 अध्याय 8 से 12, दूसरा थिस्सलुनीकियों की पत्री बड़ो पास बजी बड़ा पढ़ पढ़े 8 से 12। तद ओ कुतर्मी प्रकट होवेगा, तब वो दुष्ट प्रकट होगा जिन्हों प्रभु यीशु अपने मुख देशा नाल दगद करेगा। यहां लिखा वो विकेडनेस, वो बुराई जो आप देख रहे हो 5 अध्याय जकरिया नबी की पुस्तक में एक बैरल में हवा में उड़ रही है, वो बुराई प्रकट होगी। यीशु मसीह मुंह की तलवार से उसे नाश करेगा। और आगे पढ़े अते अपने औन दे प्रकाश नाश करेगा, उस शैतान दे अनुसार इस पुस्तक की शक्ति झूठियां निशानियां अते अचरजां नाल होवेगा। सच्चाई दे प्रेम नूं कबूल ना कीता जिस तों उनां दी मुक्ति हो जांदी। हालेलुया। क्या लिखा है दूसरा थिस्सलुनीकियों 2 अध्याय के 8 से 12 में, ध्यान से पढ़ें, ये विकेडनेस प्रकट होगी, प्रभु अपने मुंह की तलवार से नाश करेगा। लेकिन प्रभु क्या करेगा, जो परमेश्वर के सत्य से प्रेम नहीं करते उनके ऊपर एक रूह भेजेगा ताकि वो झूठ पे भरोसा करें। झूठ को, झूठ पे भरोसा करेंगे, फेक न्यूज। आपको मालूम मीडिया विचक्राफ्ट है, जो टीवी आप देखते हो, खबरें न्यूज सुनते हो, ये एक कल्चर को बना रहे, एक एंटी गॉड कल्चर। मीडिया आपको बताता है आपने कौन सा कपड़ा पहनना है, फैशन का ट्रेंड सेट करता है, मीडिया आपको सिखा रहा है कौन सा खाना बढ़िया कैसे खाना है, मीडिया आपको आपका लाइफस्टाइल सिखा रहा है, कैसा जीवन आपने जीना है। एक कन्फाइंस के अंदर आपको मोल्ड किया जा रहा है। मीडिया ही आज बता रहा है मॉरल वैल्यू क्या है, नैतिकता क्या है, अनैतिकता क्या है, और मीडिया ही स्पिरिचुअलिटी की परिभाषा बांध रहा है। इट्स ऑल फेक न्यूज। और की क्या है, इट्स ऑल मनी मनी मनी, पैसा पैसा पैसा। प्रकाशित वाक्य 17 अध्याय का 4 वचन, वहां पे कप ऑफ अबोमिनेशन, हर तरह की बदकारी, हर तरह की बुराई, हर तरह का अधर्म, हर तरह का पाप, हर तरह की गंदगी से भरा हुआ प्याला है। ये मिस्ट्री बेबलोन है, ये वेश्याओं की मां है। यही वो वेश्या है जिसे जकरिया देख रहा है, एक बैरल के अंदर है, पैमाने में, कॉमर्स के अंदर चली गई है, कारोबार बिजनेस में जकरिया देखता है हवा में उड़ते हुए। जकरिया 8 अध्याय का 16-17 वचन पढ़े, जकरिया नबी की पुस्तक निकालें, 8 अध्याय 16-17 वचन, बुक ऑफ जकरिया chapter 8 verse 1। आप भाई और बहनों सच्चे कलाम से जुड़े। अंत का धोखा इतना बड़ा है, जिसके अंदर सच्चे कलाम की ज्योति नहीं है उसे डिसीव कर जाएगा शैतान। पढ़े एक गल्ला हन जेडियां तुसां करनियां हन अते तुहाडे विचों हरेक अपने गवांडी दा। जकरिया 8 का 16-17। हां पढ़े। एक गल्ला हन जेडियां तुसां करनियां हन अते तुहाडे विचों हरेक अपने गवांडी नाल सच बोले। हालेलुया। क्या करें,
सच बोले, सच बोले, और तुसी अपने फाटकां विचों सच्चाई अते शांति दा न्यों करो, तो अडे विचों कोई अपने गवांडी दे विरुद्ध अपने दिल विच बुराई दा मत ना परतावे, अते ना कोई झूठी सौ नाल प्यार करे, क्यों जो इन्हां सारियां गल्लां तो मैं खिड़कदा हां कि हवा दा वाक है। 17 भी पढ़ दो, 17 पढ़। हालेलुया, हालेलुया। परमेश्वर यहोवा कहता है नो लाइंग, नो परजरी, नो अनजस्ट वेट, झूठ नहीं बोलना, झूठी गवाही नहीं देना, और झूठे पत्थर, झूठे वेट, पैमाने, झूठी तराजू, झूठा तोल नहीं रखना। हालेलुया। तो ईफा जो है, ईफा एक कर्स है, जकरिया देख रहा है, एक लानत है। जो ईफा का कर्स है, अनजस्ट वेट, अनजस्ट वेट, जो पैमाने सही नहीं तोलते उनके ऊपर आ रहा है, जो कलाम को तोड़ मरोड़ रहे हैं, पैसा ऐंठने का जरिया बना रहे हैं, शीप शेयरर है सिर्फ, जो वचन में लिखा है धन कमाने का साधन बनाया जिन्होंने, पहला तिमोथियस 6 अध्याय पूरा पढ़िए, परमेश्वर का दंड आ रहा है, सुन लीजिए। ये मत सोचिए कि बहुत बड़ी मिनिस्ट्री हो रही है, बहुत काम हो रहा है, परमेश्वर प्लम लाइन लगा रहा है। हालेलुया। तो मैं पढ़ना चाहता हूं आपके लिए नहूम नबी की पुस्तक, नहूम की पुस्तक उसका 1 अध्याय उसका 5 और 6 वचन। क्या कहता है नहूम? नहूम कहता है पहाड़ कांपेंगे, और क्या कहता है नहूम? भूकंप आएंगे, और नहूम कहता है कि लावे फूटेंगे, नहूम कहता है यहोवा परमेश्वर का न्याय आ रहा है। पढ़िए नहूम 1 अध्याय 5 और 6 वचन। पहाड़ उसके आगे कांपते हैं, उसके आगे पहाड़ कांपते हैं, टिले पंगर जाते हैं, और जो चोटियां हैं वो पिघल जाती हैं, धरती उसके आगे उभर जाती है, और पृथ्वी में भूंडोल होता है, नाले जगत और उसके सारे वासी भी उसके गजब के सामने कौन खलो सकता है, कौन खड़ा हो सकता है परमेश्वर के क्रोध के आगे। तो जैसे हम पढ़ते हैं जकरिया ने दर्शन देखा कि यहोशू के वस्त्र मैले थे, तो शैतान उस पे दोष लगा रहा था, तो परमेश्वर उसे नए वस्त्र देता है, वैसे परमेश्वर आपको धोना चाहता है। अगर आप धुलना नहीं चाहेंगे, झूठे ईसाई धर्म के लिबास में लिपटे रहना चाहेंगे, तो परमेश्वर ऐसे लोगों को हटा देगा, या तो वो पाप को धो के शुद्ध करेगा, या कुछ लोगों को रिमूव कर देगा। हालेलुया, हालेलुया। तो प्रभु यिर्मयाह नबी के वसीले एक बड़ी सख्त बात कहता है, यिर्मयाह नबी की पुस्तक 2 अध्याय का 19 वचन। ये जो वचन मैं दे रहा हूं, इन्हें भाइयों और बहनों मार्क करें, अपनी बाइबल में नोट्स बनाएं, इनका अध्ययन करें। यिर्मयाह 2:19 में प्रभु कहता है कि तेरी अपनी बुराई एक दिन तुझे सही करेगी। पढ़े यिर्मयाह 2:19। तेरी बुराई तेनू छिड़केगी, तेरी अपनी बुराई तुझे क्या करेगी? छिड़केगी, डांटेगी, तेरा फिर जाना तेनू झाड़ पावेगा। और जो तूने बैकस्लाइडिंग की है ना, प्रभु को छोड़ के गया है, वो तुझे झाड़ेगा। जान अते वेख के ए बुरी अते कौड़ी गल है, पई तैं यहोवा अपने परमेश्वर नू त्याग दिता। ये आपको मालूम, जो झूठ मीठी मीठी बातें बोलना, और मैंने बोला नखाश जो सांप है वो भविष्यवाणी करता है, फोक टंग होती है डबल टंग से, और क्या करता है? Did God really say his, his? ये झूठे नबी बचे, ये कड़वी बातें हैं। नीति वचन 5 अध्याय के 21 से 23 में लिखा है, तेरा अपना पाप की जिम्मेदारी ले, अपनी बदकारी की जिम्मेदारी ले, क्योंकि तू वही
काटेगा फसल जो तूने बीज बोया है। सुन लीजिए, मर्जी आप देखता है नबी, और ये जो बदकारी है बैरल के अंदर, पैमाना जो है, ये कमर्शियलाइजेशन है। परमेश्वर की चर्च की कमर्शियलाइजेशन होगी, बिजनेस में परमेश्वर का राज्य बदल दिया गया। ये है ईफा जो हवा में उड़ रहा है, और ये कर्स है, ये लानत है ऐसे पास्टरों पे, प्रचारकों पे, जो 15,000, 20,000, 25,000 लेके लेइंग हैंड प्रेयर, कुछ भी नहीं है। मैं बता रहा हूं आपको, कहीं बाइबल में ऐसी कोई इतनी डीप बात नहीं है। लेइंग हैंड, एनॉइंटिंग ऑयल प्रेयर, ये सब जुमलेबाजियां बनाई है इन्होंने ठगने के लिए, कारोबार चलाने के लिए। समझ रहे हैं आप? इसके अंदर कोई भी परमेश्वर की सच्चाई नहीं है। परमेश्वर के दास तो बड़ी सरलता से लोगों के लिए प्रार्थना करते हैं। ये है ईफा। ईफा का मतलब कारोबार, बिजनेस। लेकिन ईफा छोटा कर दिया है, कलाम नहीं है, छोटा है, और शेकल बड़ा है, पैसा बड़ा है। परमेश्वर का दास अमोस उलाना देता है, 8 अध्याय अमोस की पुस्तक 4-6 में। तो ये बदकारी परमेश्वर धो रहा है। ये औरत जिसे विकेटनेस कहा गया, कमर्शियलिज्म का सिंबल है ये औरत। मैंने आपको बताया नीति वचन 7-9 में है ये वेश्या जो पसा रही है भोले वालों को, और ये वेश्या है प्रकाशित वाक्य 17:4 में। ये कॉमर्स है, ये वेश्या जो है ये दुनिया का कारोबारी निजाम है, और ये बैरल उड़ रहा है हवा के अंदर। जकरिया नबी की पुस्तक 5:10-11, जकरिया 5:10-11, इसे कहां लेके जा रहे हैं? बेबलोन में। बेबलोन क्या है? बेबलोन में दुनिया के सारे झूठे धर्म, सारी झूठी शिक्षाएं, सारे झूठे पंथ बेबलोन से शुरू हुए हैं। बेबलोन से स्त्री के प्रजनन अंग की पूजा और पुरुष के प्रजनन अंग की पूजा पूरी दुनिया में फैली है। फायर एंड ट्री वर्शिप कहते हैं इसे, आग की और पेड़ की पूजा, और इसे कहते हैं निमरोद और सेमरामिस की पूजा। यही क्रिसमस बनके बाइबल में, क्रिसमस बनके चर्च में आ गई है। गुड फ्राइडे ईस्टर बनके आई है। ये यहोवा के पर्व नहीं है, ये सब अंधकार के शैतानी पर्व हैं। तो ये किधर लेके जा रहे हैं इसको? शिनार में लेके जा रहे हैं। यरूशलम को यहोवा धोएगा। कॉमर्स, कारोबार, बिजनेस, पैसे का लेन देन, ट्रेड, ये दौलत की, सोने चांदी, हीरे मोतियों की जड़ी हुई नगरी है, जिसके विषय में प्रकाशित वाक्य कहता है, देखो वो वेश्या 1 घंटे में बर्बाद कर दी गई। यहोवा ने उसको बर्बाद कर दिया। दुनिया का कमर्शियल सिस्टम यहोवा बर्बाद करेगा। दुनिया के कमर्शियल सिस्टम पे भरोसा मत करना। संत पलूस कहता है, मेरा परमेश्वर मेरी सब जरूरतें अपने स्वर्गीय भंडारों से पूरी करेगा। तो ये चर्च के जो पादरी हैं, पापा डैडी अपोसल हैं, इन्होंने अपना कमर्शियल सिस्टम जो बनाया है, बेबलोन का कमर्शियल सिस्टम बनाया, चर्च को बेबलोनियन कमर्शियल सिस्टम में बदला है। इसलिए यहोवा इनके विरुद्ध अपने सच्चे नबियों को भविष्यवाणी करने के लिए कहता है। तो उत्पत्ति की पुस्तक 10:8-10, शिनार वो जगह है जहां निमरोद बाबुल का बुर्ज बना रहा है, अपने लिए नाम करना चाहते, अपनी किंगडम, अपनी मिनिस्ट्री, अपनी बादशाही, अपना नाम बड़ा करना चाहते हैं। उत्पत्ति 11:1-2 पढ़ लीजिएगा। शिनार में क्या है? एक भाषा है, इकट्ठे हैं लोग, एक मंसूबा है। यह है वन वर्ल्ड गवर्नमेंट। ग्लोबल रिसेटिंग हो रही है भाई और बहनों, ये पैंडेमिक इसका हिस्सा है। पृथ्वी से लोगों को सिस्टमेटिकली मारा जाएगा। प्रकाशित वाक्य बता रहा 1/3 मर जाएंगे। ये तो 80% मारना चाहते हैं। ये कमर्शियल वर्ल्ड
आत्मा खा गया है कलीसिया की, कलीसिया की सिंपलिसिटी, कलीसिया की सादगी, कलीसिया की पवित्रताई को यहोवा बहाल करने जा रहा है। वो इस श्राप को भेज रहा है शिनार में, यरूशलेम में इसके लिए कोई जगह नहीं है। हालेलुया। तो लौटें प्रभु की ओर, सच्चे हृदय से प्रभु को खोजें। जितने लोग आप ऑनलाइन हो, इन सच्चे वचनों को फैलाएं। दोगला जीवन मत जिए, झूठा कलाम भी सुने और सच्चे कलाम की भी और भी आए, आपका भी न्याय होगा। सुन लीजिए, सच्चाई को जान के सच्चाई की साक्षी दीजिए। हालेलुया। प्रभु यहोवा आपको अपनी सामर्थ दे, बुद्धि दे, ज्ञान दे और स्वर्गीय बल दे पवित्र आत्मा के द्वारा, ताकि हम ज्योति की मानिंद इस अंधेरी दुनिया में इस अंतिम घड़ी में चमके। यीशु मसीह के जलाली नाम में आमीन। गॉड ब्लेस यू ऑल।